अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? मैं हूं कामरान शाहिद, मरगला हिल्स टेक्सला से। मरगला की बजरी पूरे मुल्क में अपनी मुनफरिद खासियत की वजह से अपना एक अहम मकाम रखती है। मरगला की बजरी से आप कम सीमेंट इस्तेमाल करते हुए मतलूबा मजबूती हासिल कर सकते हैं। इसी वजह से मुल्क भर के ठेकेदार और इंजीनियर्स मरगला की बजरी इस्तेमाल करने का मशवरा देते हैं ताकि अच्छी मजबूती आए और बचत भी हो सके। गवर्नमेंट के तकरीबन तमाम अहम प्रोजेक्ट्स में स्पेशली जो पावर प्लांट के या ग्रिड स्टेशंस के प्रोजेक्ट्स हैं, उनमें मरगला के अलावा किसी और बजरी को इस्तेमाल नहीं करते। और 90% मोबाइल टावर्स में भी इसके अलावा, मरगला के अलावा कोई और बजरी इस्तेमाल नहीं करने दी जाती। जब किसी पत्थर की क्रशिंग की जाती है तो उसका कलर ग्रे टाइप होता है, लेकिन जब उस पत्थर को धोया जाता है, जब उसके ऊपर पत्थर को पानी डाला जाता है, तो उस पत्थर का अपना कलर अंदर से निकलता है। मरगला की बजरी बेसिकली ग्रे कलर की है, ब्लैकिश कलर देती है। मार्केट में मरगला की बजरी आम दूसरी बजरी से थोड़ी सी महंगी मिलती है। उसकी एक अहम वजह कि टेक्सला से, मरगला से आपकी जगह तक पहुंचाने का किराया ज़्यादा पड़ता है। यहाँ से हमारी सप्लाई लाहौर, शेखुपुरा, गुजरांवाला, सियालकोट, मियांवाली, मुल्तान, नारायण का खान में जाती है। लोग प्लाज़ों के लिए, घरों के लिए डायरेक्ट हमारे प्लांट पर ऑर्डर करते हैं और हम उन्हें सप्लाई उनके प्रोजेक्ट पर पहुंचा देते हैं। अगर आप भी कोई कंस्ट्रक्शन का प्रोजेक्ट शुरू कर रहे हैं और आपको डेफिनेटली उसमें सरिया, सीमेंट और बजरी की ज़रूरत होगी, तो हम यहाँ से मरगला से बजरी सप्लाई करते हैं डायरेक्ट आपकी लोकेशन तक। अगर आपको चाहिए तो रब्ता करें। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 0321 521 5281 और आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। यहाँ पे जॉगिंग के सिग्नल अच्छे आते हैं। 0314 5363 909। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।